मैं मिंटो देख रहे हैं मिंटो इलेक्ट्रॉनिक। देखिए, बहुत से लोगों को प्रश्न होता है कि सर आप ये जो गामा है ये पिछले कितना दिन से चला रहे हैं। तो हम बता दें कि ये गामा को लमसम 2 साल होने वाला है। ये चीज आपको कहीं और देखने को नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि लोग आज एक गामा देंगे, कल दूसरा गामा देंगे, परसों तीसरा गामा देंगे और आप लोग को क्या बोला जाएगा कि सर ये भी बहुत ही बेस्ट क्वालिटी है। देखिए, होता क्या ना कि आप लोग कस्टमर है, कस्टमर को परेशानी कहाँ आता है जो हम बतावे। मान लिया कि आपको हम एक प्रोडक्ट पहला टाइम में दे दिए और आप मार्केट में चला लिए, आप लोग को रिजल्ट भी बहुत अच्छा था, बेनिफिट भी बहुत अच्छा हो रहा है, लेकिन 2 महीना बाद अगला उससे ऑर्डर मंगाइएगा ना तो कहेगा वो माल नहीं, दूसरा माल देंगे जो उससे बहुत ही बेस्ट है। तो वहां पर आप लोग का सबसे बड़ा गलती क्या होता है, अगर मान लीजिए कि माल अच्छा मिल गया तो कोई टेंशन नहीं, नो डाउट कंटिन्यू काम करिए। लेकिन रीजन क्या होगा, अगर वो प्रोडक्ट एक मिस हैंडिंग या खराब निकल गया तो आप लोग का रिजल्ट बहुत ही बुरा होने वाला है और बहुत ही खराब हो जाता है। इसलिए हम कोई भी काम करते हैं तो कंटिन्यू, जिसमें आज जो हम दे रहे हैं 2 साल 3 साल जब तक मेरे पास माल रहेगा कंटिन्यू हम देने का कोशिश करें, क्योंकि कस्टमर मेरे से जुड़े रहिए। ये नहीं कि आज हम 1 महीना ये दे दिए, 1 महीना किसी और गामा दे दिए। तो इस गामा को 2 साल होने वाला है। इसी गामा का कंपनी मेरे पास एक गामा आ गया है सर्कल में, आप देख सकते हैं यहाँ पर क्वालिटी। ये गामा भी आपको कंटिन्यू 2 साल तक देंगे, क्योंकि ये गामा मेरे पास जो भी आता है ना वो प्रोडक्ट हम उसी आदमी से मंगाते हैं, वहीं से मंगाते हैं जो हम आपको कंटिन्यू दे सकते हैं। ये नहीं कि आज ये देंगे, कल वो देंगे, परसों वो देंगे। अगर आप लोग को अच्छा क्वालिटी का गामा लेना चाहते हैं तो देखिए मेरे पास कितना रॉ मटेरियल आ गया है गामा में, और ये 2000, 4000, 10,000, 20,000 पीस भी लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। अच्छी रेटों में मिल जाएगा, बहुत ही सस्ते रेटों में मिल जाएगा। और इसके साथ एसपीडी का भी क्वालिटी बहुत ही बेहतरीन होने वाला है। आप देख सकते हैं डबल रेजिस्टेंस इमोवी सब लगा हुआ है, और ये गामा का क्वालिटी भी बहुत ही बेहतरीन होने वाला है। आप देख सकते हैं इसमें MB10 को ऊपर नहीं रखा गया है, MB10 को बाहर रखा गया है, क्योंकि MB10 से भी बहुत से प्लेट हीट होते हैं, तो इसलिए MB10 को बाहर रखा गया है। आप लोग को अगर अच्छी क्वालिटी का गामा चाहिए, रॉ मटेरियल चाहिए और एक तरह के रॉ मटेरियल एनी टाइम मिले तो मेरे दिए नंबर पर कॉल करके मंगा सकते हैं। ये प्रोडक्ट आपको कहीं और देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि ये कंपनी का गामा है, कहीं लोकल गामा नहीं है कि आप बना लीजिए हम बना लेंगे। नहीं, हम बनाते हैं, हम सीधे बोलते हैं मैन्युफैक्चर हम नहीं करते, हम ट्रेडिंग करते हैं और हम जो भी माल होता है वो अच्छा माल मंगाते हैं। ये नहीं कि आज हमको सस्ता माल लेके ये माल मिल गया तो ये मंगा लें, कल कोई और सस्ता मिल गया तो वो माल मंगा लें और पार्टी को रोज चेंज करके देते रहें। तो इस तरह से मेरे पास नहीं होगा। और मेरे पास ये व्हाइट में आ रहा था, अब इसमें बॉम्ब व्हाइट भी आपको मिल जाएगा, देख सकते हैं। देख सकते हैं बॉम्ब व्हाइट भी आप मेरे पास मिल जाएगा। तो अगर आप लोग को इसमें बॉम्ब व्हाइट चाहिए तो बॉम्ब व्हाइट भी मिल जाएगा। बाकी आप लोग को आप चॉइस करना है कि कौन सा गामा चाहिए। देखिए रेट तो 1 रुपया 50 पैसा ऊपर नीचे होते रहेगा, वो अलग बात है, लेकिन कंटिन्यू जो माल मिले ना वो माल लीजिए। ये आपको गामा कंटिन्यू हम देंगे, ये नहीं टाइम देंगे, ये नहीं कि आज देंगे कल देंगे फिर आपको बोल देंगे भैया ये इसमें ये माल नहीं आ रहा, क्योंकि इतना ना क्वांटिटी में ये माल आपको चाहिए ना, तब बोलिए अभी 1 लाख पीस आपको चाहिए तो 1 लाख पीस दे देंगे, 50,000 पीस चाहिए तो 50,000 पीस दे देंगे, क्योंकि ये मेरे पास कंटिन्यू मिलते रहेगा। तो इसी के ऊपर फुल वीडियो है। और आप लोग जब भी रॉ मटेरियल ले तो अच्छा क्वालिटी का ही ले, 1 रुपया 50 पैसा नहीं देंगे। बाकी पटना में ये 100% श्योर करते हैं कि जो माल हम दे देंगे और क्वालिटी का माल आपको कहीं नहीं मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर क्वालिटी से समझौता नहीं होता है। तो अगर आप लोग को इस क्वालिटी का रॉ मटेरियल चाहिए तो मेरे 2 नंबर पर कॉल करके मंगा सकते हैं। और ये गावा नहीं, महा तहलका मचाने वाला है पटना में। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो और जानकारी देंगे, तब के लिए बाय बाय, धन्यवाद।